नमस्कार, हमें एसलीपीएस के डायरेक्ट सेलर सुनील कुमार और हमारे साथ हैं एक चाचा जी। तो हमने चाचा जी को खांसी थी, खाना हजम नहीं होता था, पेट बहुत टाइट रहता था, तो तीन चीज़ें दे दी हैं इनके लिए हमने। अभी 2 चीज़ इनकी निपटी हैं। चाचा जी ये कैसा है, खाने में अच्छा है और इससे आराम कितना है? आराम सही है। हाँ सही आराम है इनको। ये खांसी में है, अब खांसी कम हुई पहले से? खांसी भी कम हुई है। साथी बहुत अच्छे प्रोडक्ट है, आप भी इस्तेमाल करो और ऐसी बीमारी में इस्तेमाल करना जो कहीं से नहीं जा रही हो, तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। बाकी का आप किसी भी बीमारी में इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद।